हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? टुडे वी हैव अ स्पेशल गेस्ट प्रियोजित चक्रवर्ती, हु हैज एक्सपर्टीज इन कंप्यूटर विजन एंड मशीन लर्निंग विद द फाउंडेशनल अंडरस्टैंडिंग ऑफ NLP, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग. ही हैज डन BTech एंड MTech इन एम्बेडेड सिस्टम्स एंड ही क्रैक्ड TCS डिजिटल एंड वर्किंग इन एन इनोवेशन टीम. सो टुडे वी विल लिसन फ्रॉम हिम व्हाट इज द परफेक्ट रोड मैप टू बिकम डेटा साइंटिस्ट एंड व्हाट आर द इंटरव्यू क्वेश्चंस दैट आर जनरली आस्क्ड विद एक्सपीरियंस रेंज ऑफ फ्रॉम 0 to 5, लाइक फ्रॉम फ्रेशर टू एन एक्सपीरियंस्ड पर्सन एज वेल. चाहे आप अपना करियर एज अ फ्रेशर स्टार्ट कर रहे हो, या फिर अपना करियर चेंज करना चाहते हो, या फिर इसमें ग्रोथ पाना चाहते हो, एंड व्हाट रियली मैटर्स इज स्किल्स एंड योर हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस. सो इफ यू वॉन्ट टू लर्न डेटा साइंस लाइफ विद हैंड्स ऑन, देन ओडिन स्कूल इज हेयर फॉर यू विद डेटा साइंस बूट कैंप. And they will teach you live with project-based learning, which makes you to job and interview ready within 6 months. So who can join the demo? जिसका career gap है, या फिर fresher है, या फिर वो अपना domain change करना चाहता है, या फिर growth पाना चाहता है. जैसा कि आपको पता है, there are several opportunities in data science. अगर आपकी coding skills and aptitude अच्छा है, then you can go for ML engineer or data engineer. अगर आपका mathematics and statistics अच्छा है, then you can go as a junior data scientist or data modeler. And if you are from non-tech background, then you can become data analyst or data visualizer. So if you want to launch, upgrade and change your career like these Odin grads, so book your demo now. Here you will make awesome projects like credit card approval, COVID-19 prediction, health insurance prediction and etc., along with industry interaction and placement support, building a rewarding career in data science with Odin School. They have 500 plus hiring partners, which include companies like Google, Deloitte, Accenture. So if you don't want to miss this opportunity, then book your demo to fill this bootcamp. And this job assistance goes up to 2 years with no limit on interviews you can attend. So book your slot for Odin School Data Science Demo right now. Link is in description and in comment section. Chalo fir apna video bhi continue karte. I just want to know from you ke as a fresher ya fir up to some experience data science agar koi kisi ki aspiration hai banne ki to uska kya road map hona chahiye ideal taki wo interview bhi crack kar sake aur survive bhi kar sake. ओके, सो देखिए, इन जनरल डेटा साइंस इज लाइक अ वेरी वास्ट एरिया, राइट? तो उसमें भी वेयर लेट से इफ अ पर्सन वांट्स टू नो व्हाट डेटा साइंस इज एवरीथिंग, तो उसको बेसिक्स से एकदम स्टार्ट करना चाहिए. बेसिक्स इन द सेंस स्टैट्स, स्टैटिस्टिक्स शुड बी द लाइक द बेस ग्राउंड ऑफ एवरीथिंग. तो इसमें स्टैटिस्टिक्स में बहुत सारे वेज है, लाइक PDF है, PMF है, बहुत सारे टेक्निक्स है. उसको एटलीस्ट दैट अंडरस्टैंडिंग ऑफ सिग्नल एंड सिस्टम्स, दैट इज इंपॉर्टेंट. Not maybe on that great level कि एकदम ही अच्छे से आना चाहिए, but at least वो understanding रहनी चाहिए. That is number one. ताकि वो statistically वो understand कर सके कि how the model can work or how basic things can work over there. Because ultimately each and everything relates to stats. अगर business analytics भी जाते हैं, वो stats के side ही होता है majorly. वो सब चीज़ है. That is like the base foundation. अब वो हुआ. Second, उसके ऊपर से आना चाहिए. ये मैं I'm going like at first one by one. ठीक है. अब ये हुआ subject pattern के हिसाब से. पहले stats हो गया. उसके बाद जैसे what is expected is like बंदा किस रोल में जाना चाहता है. Either he wants to just stay in machine learning or he wants to go for even depth on that. Let's say he is working in a banking domain. ठीक है. Banking domain में he wouldn't be required for the अगर NLP requirement है ही नहीं, तो उसको NLP वो सब required नहीं. उसको statistics plus machine learning और deep learning के कुछ concepts maximum उतना से ही हो जाता है. तो मशीन लर्निंग के एरियाज मेजरली जो कैसे मतलब सुपरवाइज टेक्निक्स हो गए, मतलब स्ट्रक्चर्ड अनस्ट्रक्चर्ड डेटा कैसे हैंडल करना है, वो सब चीज है. तो ये सब चीजें आ जाती है. अभी पकड़ लीजिए, जैसे ही उनको अगर सिर्फ आई एम ओनली रिलेटेड ना, मुझे सिर्फ स्टैट्स प्लस मशीन लर्निंग से मेरा काम हो जाना चाहिए, तो उस केसेस में क्या रहता है, तब डेटा इंजीनियरिंग को भी लोगों को पढ़ना पड़ता है. बिकॉज उस टाइम लेट्स से आई एम वर्किंग इन अ बैंक और इन वर्किंग इन एनी अदर डोमेन जहां मुझे स्टैटिस्टिकल डेटा इज गोइंग टू इनफ्लो ऑफ स्टैटिस्टिकल डेटा इज ऑन अ वेरी हाई लेवल, तो उस टाइम पे मुझे उस डेटा को मैनेज करना आना चाहिए रादर देन लाइक यूजिंग विद दैट. वो प्ले करना कैसे आना चाहिए, वो डेटा इंजीनियरिंग से वो हम लोग को सीखने को मिलता है. ये हुआ एक चीज. सेकेंड, डेटा पढ़ना, दैट इज अनदर इंपॉर्टेंट पार्ट. डेटा पढ़ना इन द सेंस लाइक इफ डेटा इज कमिंग इनटू द पिक्चर, हाउ आई कैन रीड द डेटा इफ देयर इज सर्टेन थिंग्स लाइक व्हिच इज लेट्स से हम लोग बोलते हैं ना, ये डेटा में कुछ गड़बड़ी लग रही है. वो गड़बड़ी हम लोग कैसे तब समझ सकते हैं, जब हम लोग बोल सकते हैं कि भाई डेटा, जब हम लोग को डेटा पढ़ना आता है. जब वही डेटा पढ़ना किसको कहते हैं, वो हम लोग को प्रॉपरली आना चाहिए, दैट इज इंपॉर्टेंट. ये हुआ सेकंड पार्ट. अभी पकड़ लीजिए, इसके बाद और भी स्टेप्स है. लेट्स से इफ द पर्सन वांट्स टू गो इन, तो नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग होगा, NLP टेक्निक्स हो गई, जो जेनरेटिव AI का भी जो बहुत ट्रेंड चल रहा है, जेनरेटिव AI टेक्निक्स, उसका जो बेस स्ट्रक्चर है दैट इज मेनली इन द एरिया ऑफ NLP.
तो वो उसको अगर वो उस एरिया में जाना चाहता है तो उसके एनएलपी को आना चाहिए, बेसिक्स प्रॉपरली आना चाहिए, दैट इज इम्पोर्टेंट। तो उसके बाद तो वो जेनरेट बंदा जेनरेटिव एआई में जाएगा। पहले अगर मुझे बेसिक्स ही नहीं आता तो जेनरेटिव एआई में मैं समझूंगा ही क्या, दैट इज इम्पोर्टेंट, दैट इज इम्पोर्टेंट। ठीक है, ये तो हुआ सेकेंड पार्ट। थर्ड पार्ट है कि पकड़ लीजिए अगर वो जेनरेटिव एआई में चला जाता है तो जेनरेटिव एआई कैसे वो वर्क कर रहा है, हाउ द थिंग्स आर वर्किंग ओवर देयर, बिकॉज वो अभी ट्रेंड में, राइट, मार्केट में ट्रेंड में। तो अभी मोर ऑर लेस उसको तो आना चाहिए अभी अभी की सिचुएशन के हिसाब से, लेकिन एटलीस्ट उसका बेसिस क्लियर होना चाहिए जेनरेटिव एआई में, हाउ द थिंग्स आर वर्किंग, ताकि बाद में जाके बंदा जाके कि अच्छा इफ आई इफ दिस यहाँ थोड़े बहुत चेंजेस हो रहे हैं, हाउ आई कैन मॉडिफाई अबाउट दैट, दैट इज इम्पोर्टेंट। अभी जैसे मैं क्या रोल करता हूँ, मेरा रहता है मेनली इन द कंप्यूटर विजन, इमेज प्रोसेसिंग एरियाज और मशीन लर्निंग का भी रहता है जनरली। तो अभी इमेज प्रोसेसिंग का जैसे पकड़ लीजिए वीडियो एनालिटिकल केसेस होते हैं, जो वीडियो से बहुत सारे इमेज प्रोसेसिंग टेक्निक्स होते हैं, थर्मल टेक्निक्स होते हैं, वो सब केसेस के लिए फिर डीप लर्निंग इन डेप्थ आना चाहिए, दैट इज इम्पोर्टेंट, डीप लर्निंग इन डेप्थ। फिर इमेज प्रोसेसिंग टेक्निक्स होते हैं, क्योंकि हम लोग के केसेस में कि एकदम डेटा अनस्ट्रक्चर्ड रहता है, इन्फ्लक्स ऑफ द डेटा इज वेरी हाई, तो वो सब चीजें आनी चाहिए। आई हैव गिवन अ लॉट इन अ वन कंटेंट प्लेस, बट अगेन दिस आर लाइक बेसिक, एक एक क्लियर कर। तो यहाँ पे एक बेसिक क्वेश्चन है, आपने सीधा स्टैटिस्टिक्स की बात करी, आपने डीप लर्निंग मशीन लर्निंग की बात करी, व्हाट अबाउट एसक्यूएल, पाइथन और एनीथिंग रिलेटेड टू इट? ये मैंने बोला मेनली सब्जेक्ट डेटा के ऊपर, मेनली सब्जेक्ट डेटा। ठीक है, अभी देखिए एज अ फ्रेशर जो भी आ रहा है ना, उनसे कभी एक्सपेक्ट नहीं किया जाएगा कि उसको डेटा साइंस के एकदम डीप लेवल पर, एटलीस्ट ही विल बी आस्क्ड लाइक अच्छा ठीक है भाई, तुमने तुमको अगर पीएमएफ क्या है, पीडीएफ क्या है, ये बताओ पहले, अगर तुम्हारे पास ऐसे डेटा आता है तो तुम कैसे हैंडल करोगे, वो सब चीजें होती है। अभी पकड़ लीजिए मैं अगर आके बोलता हूँ कि अच्छा मुझे LSTM आता है या मुझे CNN आर्किटेक्चर्स आते हैं, तो वो वहाँ पूछेंगे राइट, और एक्चुअली ये सब चीजें डिफरेंशिएटर के हिसाब से काम करती है। हाँ, लेकिन उनपे भी अगर एज अ फ्रेशर जाता हूँ, ये पकड़ लीजिए एज अ इवन 2 ईयर्स तक एक्सपीरियंस के हिसाब से बंदा जाता है, वो उनसे उस लेवल तक नहीं पहुंचते अनटिल अनलेस यू आर सेइंग आई एम स्पेशलिस्ट ऑफ दिस एरिया, राइट, दैट इज इम्पोर्टेंट। तो वो एक मेजर इंपॉर्टेंट पार्ट है, दैट इज ऑन द सब्जेक्ट पार्ट आई एम सेइंग। अभी इसके साथ पाइथन तो आना चाहिए बिकॉज पाइथन इज यूटिलाइज्ड, दैट इज इम्पोर्टेंट। फिर सीक्वल डेटा और नो सीक्वल डेटा, तो ये दो चीजें हैं जो आनी चाहिए अभी के हिसाब से, मार्केट के सिनेरियोस के हिसाब से, नो सीक्वल और सीक्वल डेटा, ये सब चीजें। तुमने स्टैटिस्टिक्स की जब बात करी थी, तो क्या मैथ भी आना चाहिए? ना देखिए, मैथ उस लेवल पे नहीं, अंडरस्टैंडिंग रहनी चाहिए मेरे कि डेटा कैसे वर्क करता है, वही मेजर अंडरस्टैंडिंग इज मोर देन सफिशियंट, नथिंग मोर देन दैट। वहाँ फॉर्मूला ये सब कोई नहीं पूछता, क्योंकि जो भी बंदा बैठा है, हाँ देखिए पूछने के लिए इंटरव्यू तो कुछ भी पूछ सकता है, राइट, लेकिन हाँ अगर इन जनरल क्या रहता है, कोई फॉर्मूला उस लेवल पे जाता नहीं है। एटलीस्ट वो क्या रहता है कि डेटा मेरे पास है, अगर डेटा बहुत ज्यादा रिजेक्ट है, उसमें कुछ बहुत ज्यादा एरर डेटा है, तो मैं उसको कैसे नॉर्मलाइज कर सकूँ, कैसे स्टैंडर्डाइज कर सकूँ डेटा को, ये सब चीजें क्या आता है, जब अंडरस्टैंडिंग मेरी क्लियर होती है देन आई कैन डू दैट, एल्स आई वोंट बी एबल टू, ये सब चीजें मिलती। ओके, नाउ कमिंग टू द मेन क्वेश्चन, इंटरव्यू क्वेश्चंस। किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं डेटा साइंस में, जिसका एक्सपीरियंस कम है, एज अ फ्रेशर लेवल पे 1 साल, 1.5 साल का एक्सपीरियंस, 2 साल का एक्सपीरियंस, एंड मोर देन दैट एज वेल? तो आपके आपके फ्रेंड्स के, आपके क्लोज सर्कल के क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं रिलेटेड टू इंटरव्यू, कैन यू प्लीज शेयर? या श्योर। सो जनरली अगर पकड़ लीजिए 0 to 2 ईयर्स तक जो रहता है, 0 to 2 ईयर्स का क्या रहता है, मेजरली बेसिक्स में पूछा जाता है। जो पकड़ लीजिए अगर मैंने स्टार्ट किया बेसिक्स इन द सेंस कि सुपरवाइज लर्निंग क्या है, व्हाट इज अनसुपरवाइज लर्निंग, व्हाट इज सेमी सुपरवाइज लर्निंग, ठीक है, ये चीजें, तीन चीजें हैं जो मेनली पहले पूछा जाता है। उसके हिसाब से लेट्स से इफ आई एम सेइंग कि सुपरवाइज लर्निंग ये सब चीजें हैं, तो उसके बेसिस पे द इंटरव्यू विल टर्न ऑन दैट एरिया। तो पकड़ लीजिए मैंने अनसुपरवाइज में मैंने एक्सप्लेन किया प्रॉपरली अच्छे से, तो वो अनसुपरवाइज के एरिया के हिसाब से जाएगा। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से अगर मैंने बोला अनसुपरवाइज में के मींस एल्गोरिथम यूज होता है, That is one of the algorithm used over there. तो वो बंदा जाके बोलेगा ठीक है, K-means तो use होता है, तो K-means में issues भी आते हैं, initialization problems ये सब आते हैं, तो how will you handle that? तो वो इसके लिए हम लोग K-means plus plus में जाते हैं, within cluster of summer squares ये सब हम लोग use करते हैं। ये सब चीजें ना, जैसे हम लोग इंटरव्यू मोड ना आना चाहिए, वैसे ये सब चीजें जैसे बोलते हैं उसके हिसाब से भी इंटरव्यू उसी लेवल पे जाता है, दिस इज अप टू 0 to 2 years, ठीक है। अभी इसके ऊपर 0 to 2 years में और भी रहता है, फॉर एग्जाम्पल लेट्स से अगर मैंने प्रोजेक्ट में दिखाया कि मैंने डीप लर्निंग पे काम किया, ठीक है, अभी डीप लर्निंग इन द सेंस मैंने बोला कि अच्छा मैंने ये सब डेटा यूज तो किया, बट उसके बाद मैंने NLP टेक्निक्स के साथ से मैंने ट्रांसफॉर्मर्स यूज किया, ठीक है,
वो ट्रांसफॉर्मर्स जैसे यूज किया, मैं बोलूंगा तो वो डायरेक्टली बोलेगा कि भाई ट्रांसफॉर्मर्स यूज किया तुम, देन मुझे डिफरेंस बताओ आरएनएन और ट्रांसफॉर्मर में। आरएनएन पहले यूज होता था, तभी ट्रांसफॉर्मर क्यों नहीं यूज होता था? ठीक है, ये सब चीजें, तो ये सब चीजें रहती है कि मतलब इन द फ्रेशर लेवल पर ही, इवन अप टू 6 ईयर्स एक्सपीरियंस भी मैंने देखा ये सब पूछते हुए, ये सब पूछा ही जाता है एज अ बेसिक्स ओवर देयर। फिर लेट्स से नाउ अगेन अनदर इंपॉर्टेंट पार्ट कि अभी रिक्वायरमेंट किस लेवल पर है। अगर पकड़ लीजिए रिक्वायरमेंट सिर्फ मशीन लर्निंग लेवल पे है तो वो क्या होगा, अगर फ्रेशर लेवल पे है तो उसका ग्रिल किया जाएगा मेजरली इन द स्टैटिस्टिक्स एरिया, दैट इज वन। सेकंड थिंग इज पाइथन, पाइथन तो सब जगह ग्रिल होता है, पाइथन क्या आता है आपको नहीं आता है वो सब पूछेंगे पूछेंगे। फिर कोड करने भी देते हैं पाइथन का, प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स देंगे, बोलेंगे भाई आप इसको करके दिखाओ, उसको करके दिखाओ, स्लाइसिंग करके दिखाओ, ये सब चीजें होती है। सीक्वल मैंने इतना जनरली देखा नहीं है, वो सीक्वल पकड़ लीजिए कोई कोडिंग प्रॉब्लम्स रहती है जो इनिशियल कोडिंग ग्राउंड्स रहते हैं उसमें हो सकता है पूछ सकते हैं, बट इन जनरल सीक्वल अभी तक पूछा जा सकता है, पूछने में कुछ है नहीं, लेकिन इतना मैंने एट लेवल देखा नहीं बिकॉज वो सीक्वल के लिए वो कोडिंग इन्वायरमेंट्स रहते नहीं इन जनरल, तो वो एक है। फिर नो सीक्वल डेटा भी पूछते हैं कि आप कैसे अनस्ट्रक्चर डेटा को कैसे हैंडल करोगे, ये करोगे, लेकिन हाँ उस लेवल एज ए 0 to 2 years तक उतना लेवल ऑफ एक्सपर्टीज अगर नहीं है तो वो उतना एक्सपेक्ट भी नहीं करते, दैट इज इम्पोर्टेंट। अगर पकड़ लीजिए मैं अगर जाके बोलता हूँ मुझे जेनेटिव एआई में काम करना है, ठीक है, जेनेटिव एआई में काम करना है, देन वो वहां आपको ग्रिल करना स्टार्ट करेंगे कि भाई अच्छा ठीक है तुमने जेनेटिव एआई का तो नाम तो दे दिया, अब तुम उसमें बताओ कि टॉपी क्या है, टेम्परेचर क्या यूज करते हैं, मतलब दीज आर ऑल द पैरामीटर्स होते हैं, वो क्यों होता है। फिर और एक मेजर क्वेश्चन जो मैंने भी फेस किया है, बहुत लोगों ने भी फेस किया, दैट इज लाइक हम लोग जेनेटिव एआई को ट्रेन नहीं क्यों नहीं करते, हम फाइन ट्यून क्यों करते हैं, दैट इज इम्पॉर्टेंट। ऑल्दो दिस इज कमिंग फ्रॉम द बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू कि बिजनेस कॉस्ट बढ़ जाता है ट्रेन करने से, उतना ट्रेनिंग अमाउंट ऑफ डेटा और जीपीयू कॉस्ट ये सब रहता है, बट वो भी अंडरस्टैंडिंग रहनी चाहिए एटलीस्ट फॉर द 0 to 2 years ऑफ एक्सपीरियंस एज वेल, दैट इज अप टू फर्स्ट। ठीक है, अभी पकड़ लीजिए मैं एज अ नेक्स्ट से जाता हूँ कि मुझे 3 to 4 years ऑफ 5 years एक्सपीरियंस है या 6+ भी है, तो उनको पूछा जाता है, उनको तब पूछा जाता है इन द सेंस ऑफ लाइक अच्छा ठीक है आपका इतना एक्सपीरियंस है, आप अगर आप पर स्पेशलाइजेशन क्या है, स्पेशलाइजेशन इन द सेंस तब उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है स्पेशलिटी जिस प्रोजेक्ट्स में वो आप बताइए, तो प्रोजेक्ट्स के इन डेप्थ जाया जाता है कि अच्छा ठीक है आपने तो इस प्रोजेक्ट में, लेट्स से मैंने एक प्रोजेक्ट में मैंने यूज किया कि कोई पकड़े येलो V5 यूज किया, ठीक है, तो वो बोलेंगे अच्छा आपने येलो V5, दिस इज अबाउट इमेज प्रोसेसिंग वीडियो एनालिटिकल केस मैं बोलो, येलो V5 यूज किया, तो वो बोलेंगे अच्छा आपने येलो V5 यूज किया, वाई नॉट डिफरेंट SSD, वाई नॉट एनी अदर फास्टर RCNN टेक्निक होते, वाई नॉट दिस और दैट, तो ये सब चीजें वो तब पूछेंगे पूछेंगे कि आपको आपके साइड से आपको वो क्लियर है कि नहीं, वाई आर यूजिंग दैट, दैट इज इम्पोर्टेंट। सेकेंड थिंग अनदर इम्पोर्टेंट फैक्टर इज लाइक वो पूछेंगे कि अच्छा आपने इसमें लॉस फंक्शन कौन सी यूज करेंगे, लॉस फंक्शन इज अनदर इम्पोर्टेंट पैरामीटर विच इज ऑलवेज लुक आफ्टर। अब जब आप 5 to 6 years के हिसाब से हो जाएंगे तब आपके ऊपर एक्सपेक्टेशन दो और चीजें को रहता है कि आपको ट्रेनिंग ऑफ द मॉडल आपको अच्छे लेवल से आती है कि नहीं, आप मतलब झट से देख के बोल सकते हैं कि अच्छा भाई इसमें ये हाइपर पैरामीटर्स लगाओ ये मॉडल पे, आइडियली इस टाइप ऑफ डेटा है, दिस शुड बी द आउटपुट ऑफ दिस, आपको आइडिया होना चाहिए 5 to 6 years के लिए, इतना तो मैंडेटरी है, दैट इज इम्पोर्टेंट। सेकेंड इज लाइक आपको डिप्लॉयमेंट इन द सेंस नॉट ऑन अ हाई स्केल डिप्लॉयमेंट एरिया बट एटलीस्ट कि आप इसको डिप्लॉयमेंट करेंगे तो डिप्लॉयमेंट के टाइप आप क्या क्या चैलेंजेस फेस कर सकते हैं, मे बी लाइक ऑन अ वेरी माइन्यूट लेवल, ठीक है, अगर जैसे आपको एक्सपीरियंस बढ़ेगा तो उसके हिसाब से वो चैलेंजेस वो पूछना स्टार्ट करते हैं डिप्लॉयमेंट में क्या क्या चैलेंजेस आ सकते हैं नहीं आ सकते, दैट इज अनदर इम्पोर्टेंट। जब ये 5 to 6 years वाला था तब गेट भी पूछा जाता है, गेट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट ओवर देयर, तो कैसे आप डिप्लॉय हैंडल करेंगे, डिप्लॉयमेंट केसेस का क्या इशू हैंडल करेंगे, दैट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट। फिर उसमें आता है जैसे डिप्लॉयमेंट आ गया तब उसमें आएगा कि लॉजिकल केसेस क्या रहते हैं, लॉजिकल केसेस इन द सेंस पकड़ लीजिए कि डेटा जो मेरे साथ से डेटा आ रहा है आउटपुट से डिप्लॉयमेंट के केसेस में जो डेटा आ रहा है वहां से, लेट्स से अगर मैंने कोई डेटा दिया कोई बैंक का डेटा दिया, ठीक है, मुझे देखना है कि भाई मैं जो कॉस्ट दे रहा हूँ ये कॉस्ट मेरे लिए जस्टिफाइबल है कि नहीं, जो हम लोग देखते हैं ना कि कॉस्ट इस एरिया के लिए जस्टिफाइड है कि नहीं, जो बैंक यूज करते हैं मेजर, तो वो जस्टिफाइड कॉस्ट फैक्टर्स के लिए जो मॉडल्स रहते हैं उसमें मल्टीपल इंप्यूटेशन होता है, राइट, वो हर बार हर ईयर के हिसाब से वो डेटा चेंज होता रहता है, वो लॉजिकल ड्रिफ्ट डेटा ड्रिफ्ट ये सब पैटर्न्स भी उसको अंडरस्टैंड होने चाहिए एटलीस्ट फॉर 3 to 3+ years ऑफ एक्सपीरियंस मिनिमम, ये एक्सपेक्टेशंस रहता है 5+ के लिए तो मैंडेटरी है सो आना ही चाहिए, ठीक है, ये डेटा एक्सपेक्टेशंस क्या रहती है। फिर पकड़ लीजिए कोई अभी जो न्यू टेक्निक्स आ गए लेट्स से ML फ्लो है, एयर फ्लो है, ये सब जो डेटा फ्रेम्स है, मैं डेटा फ्रेम्स बोलना गलत रहेगा, ये सब जो फ्रेमवर्क्स है ये सब अंडरस्टैंडिंग आनी चाहिए, अंडरस्टैंडिंग इन द सेंस कि अगर मैं डिप्लॉय कर रहा हूँ आई वोंट बी गोइंग इन द ओल्ड ट्रेडिशनल मेथड, ठीक है,
मैं जाऊंगा भाई, ठीक है, मेरे पास ये मॉडल है, ये स्टेटिस्टिकल मॉडल है, मैं डायरेक्टली एमएल फ्लो यूज करता हूँ। एमएल फ्लो में मैंने ट्रेन किया, प्रोडक्शन उसको वैलिडेशन में डाला, उसको प्रोडक्शनाइज में डाल दिया, स्टेज डाल दिया, कौन सा स्टेज है, मैंने एक पाइपलाइन दिया, हो गया। अब मैंने उसमें सिर्फ मेरा स्क्रिप्टिंग काम करेगा नेक्स्ट ऑफ द टाइम। तो वो बेसिकली वो मैंने ऑटोमेशन ऑफ द एमएल ऑप्स टेक्निक कर दिया, मशीन लर्निंग ऑपरेशन का। ये ऑपरेशन पर्सपेक्टिव इज अनदर इंपॉर्टेंट फैक्टर। सो ये सब चीजें मेजरली पूछी जाती है। अब जैसे मैंने ये सब पूछा था, ऑफकोर्स क्लाउड इज अनदर इंपॉर्टेंट एरिया वेयर दैट विल बी बिल्ड ऑन। तो क्लाउड का भी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए कि अज्योर, अगर इफ आई एम सेइंग अज्योर है तो मुझे अज्योर में अज्योर एमएल आता है कि नहीं, अज्योर कॉग्निटिव सर्विसेस आती है कि नहीं। अगर पकड़ लीजिए सिंस ये 6+ है तो वो उसको उनको क्यूबरनेटिस सर्विसेज पूछा जाएगा, डेटाबेस पूछा जाएगा, ये सब टेक्निक्स है। और दिस इज अ लाइक ओवरऑल ओवरव्यू मैंने बोला, अभी तो डेप्थ में जाना तो कोई भी जा सकता है। आई थिंक यू हैव शेयर्ड अ लॉट। ओके, तो गाइज, अगर आप फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्वेश्चंस आप प्रिपेयर करके जाओ इफ यू वांट टू क्रैक इंटरव्यूज इन डेटा साइंस। ओके, और अगर आपका कोई एक्सपीरियंस रहा है किसी इंटरव्यू में जो आप शेयर करना चाहते हो, दैट यू कैन डू इन कमेंट सेक्शन। ओके, बिकॉज जैसे प्रियोजित ने अपनी नॉलेज शेयर करी आपके साथ, प्रोबेबली आपके जो इंटरव्यू क्वेश्चन है, आपका जो एक्सपीरियंस है, वो भी बहुत सारे लोगों को हेल्प कर सकता है। और इफ यू ऑल्सो वॉन्ट टू शेयर योर एक्सपीरियंस ऑन माई चैनल, देन डू कम आउट। ओके, प्लीज पिंग योर लिंक्डइन। एंड इफ यू वॉन्ट टू कनेक्ट टू प्रियोजित एज वेल, देन डू कनेक्ट, बिकॉज ही इज वेरी, आई वुड से, वेरी नॉलेजेबल पर्सन इन दिस फील्ड। ओके, सो थैंक यू सो मच प्रियोजित फॉर टेकिंग आउट योर टाइम एंड शेयरिंग योर इन्फॉर्मेशन विद अस। सी यू, बाय बाय। Yeah, bye. It's my pleasure.